दोस्तों फाइनली हम मनाली आ चुके हैं, मनाली, और ये है रोहतांग पास। और यहाँ का नज़ारा आप देख सकते हैं, कितना ज़बरदस्त नज़ारा है। आज डेट है 31 अक्टूबर 2025। पुरानी वीडियो नहीं है, लेटेस्ट वीडियो है, बहुत बहुत अच्छी है। अगर आप बर्फ़ का मज़ा लेना चाहते हैं तो मनाली जल्द से जल्द आए। शानदार नज़ारा। मैं शरीर अब तो शरीर के ऊपर ही गिरा रहे हो भैया।